इस वीडियो में हम देखेंगे जब हमारे शीशे बंद होते हैं उस वक्त हमें बाहर की नॉइज़ कितनी आती है और जब हमारे शीशे खुले होते हैं उस वक्त भी हमें कितनी नॉइज़ मिलती है, वही आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। दोस्तों, हम इस वीडियो में 100 की स्पीड से गाड़ी चलाएंगे और वो भी हाईवे पर, और देखेंगे हम हमें कितनी नॉइज़ मिलती है। तो चलिए बिना देरी के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए हमारे साथ। कार के शीशे बंद और एसी ऑन रहने पर देखिए कितनी नॉइज़ आती है। अभी आपने सुना जब कार के शीशे बंद होने पर कितनी नॉइज़ आती है, और अब हम देखते हैं जब हमारे गाड़ी के शीशे नीचे रहते हैं, एसी बंद रहता है, उस वक्त हमें कितनी नॉइज़ आती है। ऐसे ही नए नए वीडियो पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों, हमने इस वीडियो में देखा कि जब हमारी गाड़ी एक्सप्रेसवे पर चलती है तो उस वक्त हमें नॉइज़ कितनी मिलती है, जब हमारी गाड़ी के शीशे बंद होते हैं या फिर जब खुले होते हैं, इन दोनों वक्त हमें कितनी नॉइज़ मिलती है, यही हमने आज की इस वीडियो में देखा है। दोस्तों, ऐसे ही वीडियो हम इस चैनल पर लाते रहते हैं। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे ही वीडियो इस चैनल पर लाते रहते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं किसी नई वीडियो में। सुरक्षित गाड़ी चलाइए और सुरक्षित रहिए। जय हिंद।